दोस्तों, कराची के स्टेशन पर एक ट्रेन काफ़ी देर से रुकी हुई थी और तोता उस पर अपना घोंसला बनाता है और उसमें बहुत सारे अंडे देता है। फिर कुछ दिनों बाद उन अंडों से नन्हे मुन्ने बच्चे निकल आते हैं जिन्हें तोता देखकर बहुत ज़्यादा खुश होता है। फिर तोता इन बच्चों के लिए दाना लेने जाता है तो पीछे से अचानक ट्रेन चल पड़ती है और बहुत दूर चली जाती है। जब तोता वापस आता है तो इधर उधर देखकर बहुत ज़्यादा परेशान होता है और उदास होकर एक पेड़ पर बैठ जाता है। कुछ देर बाद वही ट्रेन वापस आती है तो तोता अपने बच्चों को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होता है और फिर अपना घोंसला एक दरख्त पर बना लेता है, लेकिन फिर भी रोने लगता है क्योंकि अभी तक किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।